गाइस आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं और आज दिखाने वाला है पब्लिक रिएक्शन फुल टू फुल, क्योंकि हम जाने वाला है दोस्त के साथ घूमने के लिए। वो भी सामने यहाँ पे एक मार्केट सामने ही है हम लोग का, यहाँ पास का मार्केट। और ये दोस्त कुछ खरीदने जाएगा बोल रहा था और इसके साथ ही जाएगा हम अभी बाइक पे। उसका वजन थी 2.0 पे। और देखते रहो गाइस और वीडियो पे बने रहना। और हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे आज, सिर्फ होगा आज ओनली पब्लिक रिएक्शन गाइस। तो चलो जीवन जो ये फंस गया। शाबाश बड़ी तेज यार है कौन दुकान वाला। उन्होंने मांग बेखू ने मांगा हमने एक बेनो। कौन है ये लोग, कहां से आते हैं? Just a young gun with a quick fuse. बेथलपुर मां सुन ले ओ छोरी। जुम करो। तो गाइस आज का वीडियो इतना में ख़त्म करते हैं और आएगा नया वीडियो लेके। और जो सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करना और लाइक करना, क्योंकि चैनल है नया। और लव यू, थैंक यू, बाय बाय।